गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, नमस्ते, बड़ों को प्यारी बनो और छोटों को हेलो। सो व्हाट्सअप एवरीबॉडी। तो आज मैं आया हूँ मूवमेंट्स मॉल, जो मेरे घर से मुश्किल से 5 मिनट से दूर है, और मैं आया हूँ ये वाला कैमरा परचेज़ करने, जो कि मैं कर चुका हूँ और ये सीन बाद में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पर है ये वो शोरूम जहाँ से मैंने कैनन का कैमरा परचेज़ करा है, और उसकी अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ और थोड़े बहुत फीचर बताता हूँ। तो लेट्स गो, चलो चलते हैं। तो हेयर आया मैं कैनन शोरूम और मेरे साथ आया हुआ है ऋषभ भाई। तो यहाँ पर मैं आया परचेज़ करने M50 कैनन का, जो काफ़ी बढ़िया कैमरा है, आजकल ट्रेंड में वही चल रहा है, जिसको देखो वही परचेज़ कर रहा है। तो पहले लेके उसको उसकी अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ, फिर उसके बारे में कुछ आपको फीचर्स बताता हूँ। तो इसके साथ हमें क्या क्या मिलता है, एक बैटरी चार्जर, एक केबल, मैनुअल एंड वारंटी कार्ड, एक बैटरी, 16 GB का मेमोरी कार्ड, एक बेल्ट, कैमरा एंड उसका लेंस। तो इसके साथ हमें एक मिलता है लेंस अडेप्टर फ्री, जिसकी कॉस्ट अगर आप अमेज़ोन से परचेज़ करते हैं अराउंड 7000 की है। तो ये अभी खाली कुछ दिनों के लिए चल रही है, ज़्यादा दिन के लिए मुझे नहीं पता कितने दिन के लिए, लेकिन मेरे को मिला तो मैंने आपको दिखा दिया। तो दिस इज़ द लेंस अडेप्टर। अगर आपको कोई और लेंस लगाना है इस कैमरा के साथ, तो आपको ये अडेप्टर यूज़ करना पड़ेगा। ये अडेप्टर आप लगाएंगे और इसके आगे वो लेंस लग जाएगा। तो अभी आप जिसमें देख रहे हैं वो है कैनन G7X Mark II। तो अभी स्विच करके हम आते हैं अपने न्यू कैमरा में। तो लो जी, आ गए हैं अपने कैनन M50 में। तो इसके लिए आपको अलग से वाइड एंगल लेने की जरूरत नहीं पड़ती, बिकॉज यही जो लेंस है इतना वाइड है। तो आपको पता लग रहा होगा पीछे अगर आप देखेंगे तो अल्टीमेट मज़ा आने वाला है। तो अभी मैं इसको बिना माइक के यूज़ कर रहा हूँ, इसके बाद यहाँ से जाऊँगा माइक परचेज़ करने। तो एक बार मैं आपको इसके फीचर्स बता देता हूँ, इसमें क्या क्या फीचर्स हैं। इसमें एक तो हमें मिलता है 120 फ्रेम्स, जो कैनन 200D में नहीं मिलता। कैनन 200D में हमें अलग से लेंस परचेज करना पड़ता है वाइड एंगल के लिए, जो इसमें मेरे को करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसमें हमें मिलता है 4K, जो कैनन 200D में नहीं मिलता, और इसका प्राइस अभी मैंने आपको बताया ये 55,500। और जो कैनन 200D का प्राइस है विद ड्यूअल लेंस 54,000 समथिंग पड़ता है। और एक खास बात, इसके अंदर स्लो मोशन बहुत बढ़िया आता है। तो अभी आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा बढ़िया स्लो मोशन। तो बस फिलहाल के लिए इतना ही, आगे के व्लॉग सारे इसी से बनेंगे। तो अब चलते हैं चांदनी चौक चल के हमें माइक परचेज करना है, और एक ऋषभ भाई को भी ट्राईपॉड लेना है, मेरे को भी लेना है, थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी है इस कैमरे के लिए। सो लेट्स गो। तो अभी मैं इस लेंस अडेप्टर के बारे में आपको बताता हूँ, जो हमें कैमरा के साथ बिल्कुल फ्री मिलता है। तो आपको सबसे पहले कैमरा बॉडी के आगे ये लेंस अडेप्टर लगाना है। उसके बाद हम इसमें कोई भी लेंस यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो ये हो, चाहे वो ये हो, चाहे वो ये हो, कोई भी लेंस ईजिली। तो अब हम इसमें पॉइंट टू पॉइंट मैच करके हमने ये वाला लेंस लगा दिया। तो बस यही फ़ायदा होता है इस लेंस अडेप्टर का। तो आज मैं लेके आया हूँ अपनी सफ़ेद वाली धन्नो, बिकॉज मुझे जाना है चांदनी चौक, और वहाँ पर उसको नहीं लेके जा सकता, जाम बहुत है, गर्मी बहुत ज़्यादा फेंकती है वो। सो द टाइम इज़ 5, शाम के 5 बज रहे हैं। तो थोड़ा वेट कर रहे थे मॉल के अंदर ही कि थोड़ी धूप कम हो जाए, उसके बाद ही निकले। यहाँ से आधा पौना घंटा लगेगा चांदनी चौक पहुँचने में, बस जाम ना मिले, बिकॉज गर्मी काफ़ी है। दोपहर को तो इतनी ज़्यादा गर्मी थी, पूछो मत, बुरा हाल था। लेकिन अब फिर भी मौसम ठीक हो गया है। तो काफ़ी चीज़ों की मैं प्लानिंग पहले से ही करके चलता हूँ। इवन कोई राइड भी करता हूँ, मतलब छोटी मोटी राइड नहीं, कोई एक्सट्रीम राइड करता हूँ, तो उसकी भी प्लानिंग पहले से करके चलता हूँ। डेट पहले से फिक्स कर देता हूँ कि हाँ भाई 10 दिन बाद निकलना है, 20 दिन बाद निकलना है। बिकॉज अगर आपकी किसी चीज़ की प्लानिंग होगी तो वो चीज़ एकदम परफेक्ट होती है। बिना प्लानिंग के करते हो तो मज़ा नहीं आता, काम भी ख़राब होता है और काम बनते भी नहीं है। तो मैंने सोचा हुआ था कि मुझे कैमरा तो अपग्रेड करना है, लेकिन ये नहीं सोचा था कौन सा लेना है। यही सोचा था कि 1 लाख सब्सक्राइबर होंगे तो उसके बाद ही मैं कैमरा अपग्रेड करूँगा। तो अब 1,03,000 समथिंग हो चुके हैं, तो अपग्रेड करने का टाइम आ गया था। मैं भी चाहता हूँ कि आपको थोड़ी और बेटर क्वालिटी दूँ, थोड़े और बढ़िया सिनेमैटिक शॉट्स दूँ, तो इसलिए
चेंज कर डाला। तो अब मैं जा रहा हूँ माइक लेने, एक माइक लूँगा। अब ये देखता हूँ बोया का माइक लूँ या रोड का माइक लूँ, वो वहीं जाके देखूँगा कि किसकी क्वालिटी बेटर है और कौन सा, मतलब पैसे भी देखने पड़ते हैं कि हाँ कौन सा मेरी जेब को सूट कर रहा है। ये नहीं कि हाँ भाई जितने मर्जी का दे दे भाई पैसा आंदा है, नहीं, जेब देखनी पड़ती है कि हाँ जौन सा जेब को सूट करता है वही चीज़ लेता हूँ और बढ़िया भी होनी चाहिए। तो आज हाड़ी काश्ती है इसलिए सब जगह कच्ची लस्सी बट रही है, और भाई जहाँ प्रसाद बट रहा हो और हम ना पिए। तो देखो ऋषभ सबसे पहले भाग गया लेने के लिए, अभी बाइक रुकी नहीं, उतर के भाग गया। ले आ भाई ले आ, थैंक यू। लो भाई पी लो आप लोग भी। मज़ा आ गया, मज़ा। ठंडी ठंडी कच्ची लस्सी, गर्मी सारी भगा दी है। अब चलो जितनी मर्जी दूर, जाम भी ख़त्म हो गया। वाह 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 वाह। और एक चीज़ तो आपको बताना भूल गया कि अगर आपके पास कोई भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है, ICICI हो, HDFC हो, कोई भी हो, तो उसके ऊपर 6 महीने की EMI पे कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है। मतलब आप 6 महीने की EMI करवाओ कैनन से, आपको 0% रेट ऑफ इंटरेस्ट, जितने का कैमरा 55,500 का ही पड़ेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो मैंने भी अपने कार्ड पे EMI करवाई है 6 महीने की, तो मज़ा आ गया। थैंक यू कैनन। तो ऐसा नहीं होता, रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता नहीं है, क्योंकि बैंक वाले तो लेते ही हैं। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हमारी जगह कैनन पे करता है, अगर हम 6 महीने में सारी पेमेंट कर देते हैं। अगर आप 6 से ऊपर करते हैं 12 महीने की, तो फिर वो आपको ही पे करनी पड़ती है। सो दिस इज़ द पॉलिसी। तो बस ये रीज़न है, इसीलिए मैं कावासाकी नहीं लेके आया, बिकॉज इतने जाम में तो वो और ज़्यादा हीट फेंकती है, और वहाँ पे वैसे ही पार्किंग की जगह भी नहीं मिलती। चांदनी चौक में भीड़ भड़क्का, धक्के पे धक्का, वो वाला हाल है वहाँ। तो ये तो एवरग्रीन है, कहीं ले जाओ कहीं भी घुस जाती है, कहीं से भी। सो फाइनली हियर वी आर, चांदनी चौक। चालान कट रहे हैं, चालान। भाई लोगों हेलमेट पहन लिया करो, नहीं तो आप भी किसी दिन यहाँ खड़े नज़र आओगे। तो बस फटाफट से ट्राइपॉड लेंगे और माइक लेंगे, अंधेरा होने से पहले निकल जाएंगे फटाफट से, चुटकी में चुटकी। वीडियो माइक कितने का भैया ये? 4500 का विद बिल। तो यही मैं यूज़ करने वाला हूँ अपने M50 में। तो विदाउट माइक और विद माइक में काफ़ी फ़र्क आता है, तो अभी वो भी चेक कर लेंगे। भाई अपना सेटअप हो गया कंप्लीट, तो आवाज़ आप लोग देख लेना कैसी आ रही है। अभी मैं सुन तो सकता नहीं, बस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जब एडिटिंग करने बैठूंगा तब पता लगेगा। तो बस एक ट्राइपॉड और लेना है, ट्राइपॉड लेके यहाँ से निकलते हैं। तो ये वाला मेरा पुराना ट्राइपॉड था जिसका मैंने दिखाया था, पेज हो गया। एंड दिस इज माय न्यू ट्राइपॉड। सेम है। कितने का अंकल ये? 300 रुपये का। सिर्फ 300? सिर्फ 300। तो 300 कोई डिस्काउंट हमारे लिए? बढ़िया रेट है सर, मस्त। हाँ, तो ये 300 रुपये का मैंने ये परचेज किया। तो आज ऋषभ पार्टी दे रहा है, मुझे नहीं पता किस बात की दे रहा है, लेकिन कह रहा है मेरी तरफ से पार्टी। और कोई हमें पार्टी दे और हम मना कर दे, ऐसा हो सकता है क्या? चीयर्स। बर्गर का चीयर्स नहीं, कोल्ड ड्रिंक का चीयर्स। चीयर्स भाई। तो फ्रेंड्स कैमरा ले लिया, ट्राइपॉड ले लिया। आपको लग रहा हो काफ़ी ज़्यादा शोर आ रहा है, बिकॉज मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ कैनन G7X Mark II से। अब आए थे दूसरे कैमरे में, तो अब हम वापसी आ गए अपने M50 में। तो इस बजट के अंदर काफ़ी अच्छा कैमरा है, 4K भी है, स्लो मोशन भी है, माइक भी लगा हुआ है, वॉइस क्वालिटी आप सुन ही रहे हो, वीडियो क्वालिटी आप देख ही रहे हो। तो बस फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कुछ भाई? बिल्कुल यार, लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, सब्सक्राइब करते रहो। अरे भाई बहुत मेहनत करता है, हमने मेहनत देखी है यार। 200 सब्सक्राइबर से आज 1 लाख हो गए, अभी तक मेहनत देखी है भाई की जर्नी पूरी देखी है भाई। और आप लोग प्यार देते रहो इसी तरह। पूरी टी-शर्ट पसीने पसीने हो गई है, देखनी है तो एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखो वीडियो बनाते बनाते पूरी टी-शर्ट पसीने पसीने हो गई है। तो बस फिलहाल के लिए इतना ही वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।